एक अजीब सुबह आई शहर में। बिल्लियां इंसान बन चुकी थीं। कोट, चश्मा, मोबाइल हाथ में और इंसान जानवर पिंजरे में। रस्सियों में बंधे बिल्ली अफसर चिल्लाए, चलो काम पर, ज्यादा सवाल नहीं। एक इंसान अब जानवर भूखा कराहता है। बिल्ली हंसकर बोलती है, जैसा तुम जानवरों के साथ करते थे। ही सही सड़क पर इंसानों को घुमाया जा रहा है। सेल्फी, तमाशा, मारडांट। तभी एक छोटी बिल्ली रुकती है, धीरे से कहती है, अगर दर्द समझ आ गया हो तो दुनिया बदल सकती है।